हाँ जी, सब तो पहला तो प्यार भरी सत श्री अकाल मेरे सारे दोस्तों नूं। एक बार फिर तो हाजिर हाँ तुहाडे अगे। अज नवां दिन ते नवां कॉन्सैप्ट लैके अज साडे कोल कार है एक वॉक्सवैगन पोलो। गड्डी नूं स्टार्टिंग की प्रॉब्लम आ रही है ते गड्डी नॉक बहुत ज़्यादा कर रही है। तुहानूं दिखाना की प्रॉब्लम कार दे विच। आ देखो तुहानूं दिखाने एक बार की पंगा आ। देखो जो भी आप गड्डी स्टार्ट करते हैं गड्डी राउंड बहुत लंबा लेंदी है। गड्डी कंब भी रही है, गड्डी देखो सारी कंब रही है। कितना लंबा राउंड लैंदी है। ये तो बहुत घट लिया जो सवेर नूं तो स्टार्ट ही नहीं होंगी, बहुत औखी स्टार्ट होंगी है। तो देखो आवाज़ एक बार तुहानूं दिखाने आवाज़ टेस्ट ड्राइव लेना कर दी, फिर तुहानूं दिखाना की पंगा गड्डी दे विच। हाँ जी, आप हुण कार दी आए हैं टेस्ट ड्राइव से ते तुहानूं दिखाने आ गड्डी दी। एक बारी नॉइज़ जिहड़ी कर रही है ना कार, बड़ी गंदी जी आवाज़ आ रही है विचों, जिद्दां नहीं इंजन फटन लगा हुंदा जो आप गड्डी नूं आइडल करते हैं। तुहानूं दिखाना एक बारी, आ देखियो और इवन ये देखो पिछे स्मोक कितनी गंदी मार रही है। बड़ी गंदी जी आवाज़ कर रही है कार। हम आप एक बार वर्कशॉप जाके ना मैनुअली चैक करते हैं एक्चुअल कार के पंगा है की है। इशू दो तीन निकले। पहला तो यदा ईजीआर वाल भी चैक होगा तो ये इंजैक्टर की बैक लीकेज देखेंगे कि इंजैक्टर से तो नहीं पंगा। सो आप वर्कशॉप चलते हैं उत्थे मैनुअली चैक करते हैं कि कार के पंगा की है। सो तुहानूं दिखाने वर्कशॉप जाके। हुण आपां इहदियां ना रिटर्न पाइप्स खोलनियां आ। हुण एक बार बैक लीकेज देखांगे किहड़े इंजैक्टर की बैक लीकेज है। ये देखते की पंगा मार सेल्फ होए। कितनी बैक लीकेज है, इंजैक्टर कराना पैना। तो बैक लीकेज नहीं होनी चाहिए, ये करके पंगा होर कुछ नहीं है। हम एक बार ये इंजैक्टर ओपन करते हैं तो इंजैक्टर ओपन करके तुहानूं दिखाने की पंगा है, ठीक है ना। बाकी ये जो भी इंजैक्टर करवाने एक बार तो यह फ्यूल टैंक सारा क्लीन कराना होंदा है, डीजल सारा नवा पैना तो सैकेंड वो डीजल फिल्टर ओरिजिनल पाना। आप दिखाने एक बार बाकी खोल के ओपन करके एक बार करना। फाइनली साढ़े तीनों इंजैक्टर बाहर आ। हुण आपां इन्हां टैसट करावांगे मशीन से अपने फ्रेंड को भेजांगे, तो टैसट करके रिपोर्ट दिंदा ते की पंगा फिर दसने आ। बाकी मैनू जितों तक लगता सारे इंजैक्टर कराने पैने आ क्योंकि डेल्फी नूं प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा। हुण मशीन से भेज के एक बार टैसट करवाने तीनों कि बाकी फिटिंग करके तुहानूं बाकी होर भी प्रोसैस दिखाना। इसदा डीजल फिल्टर भी चेंज करना, एक टैंक भी फ्यूल टैंक भी क्लीन करांगे, वो दिखाने कि हुण पहला प्रोसैस। तो जो साडा नैक्सट स्टैप आ वो आपां हुण करांगे इहदा फ्यूल टैंक क्लीन।
तो फ्यूल टैंक क्लीन करन दे ने सानू इहदा फ्यूल टैंक खोलण दी लोड़ नहीं आ। फ्यूल टैंक का जो अपनी फ्लोट है फ्यूल टैंक वाला लीड पिछे वाली खोल के ना उत्थे दा फ्लोट रिमूव कर लो। रिमूव करके इहदे विचों सारा जो भी गंदा फ्यूल आ वो सारा कढ़ के विचों एकदम क्लीन आउट करके न्यू डीजल पा के ते इनू फिट आपां दोबारा कर देना है। फिर आपां करांगे इहदा फ्यूल फिल्टर चेंज, ठीक है। फिर उत्थों ब्लीड करके नैक्सट स्टैप होगा ये इंजैक्टर आ चुके हैं, हुण इंजैक्टर फिर फिटिंग करांगे, फिर स्टार्ट करके दिखाना। तीनों इंजैक्टर डेड से हुण बाकी थानू अगे काम करके दिखाऊंगा की पंगा, ठीक है जी। सो आपां इहदा फ्लोट कढ लिया, हुण करांगे इहदा फ्यूल टैंक क्लीन। सारा डीजल इहदा कढ लेना, एक जुगाड़ बनाया पंप ला के पाइप लगी आ तो सारा ड्रेन कर लेना इस फ्यूल टैंक के सारा कढ़ांगे। एक बार क्लीन करके दिखाना थानू फ्यूल टैंक पूरा। तो फाइनली आपां इहदा फ्यूल टैंक चों सारा डीजल ड्रेन कर लिया है। हुण आपां इहनूं क्लीन आउट करांगे। क्लीन आउट किद्दां करांगे तुहानूं दिखाने। कदे भी फ्यूल टैंक क्लीन करना ना पानी नहीं मारना, इहनूं पानी के पार्टिकल्स रह जाते हैं जिहदे करके प्रॉब्लम आती है, ठीक है जी। तो एक बार इहनूं सारे साफ कपड़े नाल ना क्लीन आउट करना हुंदा है। जिन्ना भी विच गंद मंद रहिंदा ना सारा आपां कपड़े नाल चक लेना एक बारी। सो आपां इहदा फ्यूल टैंक सारा क्लीन कर लिया है, सारे नूं चज नाल साफ कर दिता कपड़े नाल भी। दिखाना तुहानूं एक बारी कई लाइट विच देख सकते एकदम क्लीन आ। हुण करांगे इहदा फ्लोट क्लीन ते करांगे उहदी फिटिंग, दिखाना तुहानूं मैं। सो आपां इहदा फ्लोट क्लीन आउट कर लिया, हुण करांगे इहदी फिटिंग, हुण दिखाने आ। लाइट इधर को दिखा। तो फाइनली साडी टैंकी क्लीन आउट हो चुकी है। तो यदा फ्यूल टैंक सॉरी फ्यूल का फ्लोट है जोड़ा वो भी आप लगा देता है। फ्यूल का फ्लोट देख सकते हो, देखो सारा जजना क्लीन आउट करके लगा देता। और जो नैक्सट स्टैप आप फ्यूल फिल्टर चेंज करांगे। फ्यूल फिल्टर चेंज करने तो बाद इंजैक्टर की फिटिंग करांगे, फिर करांगे कार स्टार्ट, ठीक है जी। बाकी तुहानूं दिखाने अगे। तो पहले करांगे फ्यूल फिल्टर चेंज, फ्यूल फिल्टर रिप्लेस करना पड़ेगा। रिप्लेस कर देना है हमारे पा के करेंगे डीजल, और डीजल पावे फ्यूल टैंक के फिर उन्होंने करेंगे ब्लीड से इंजैक्शन लाने। इंजैक्टर इंस्टॉल। इंजैक्टर की कदे भी फिटिंग दे वेले कदे भी जो इहदियां वाशलां होंदियां इंजैक्टरां दी वो कदे भी चैक करया करो। या पुरानी वाशलां सारियां गल्लें जे कदे भी डबल वाशल हो गई गड्डी ने ब्लैक स्मोक दिखाण लग पना, सो ऑलवेज चैक करो इहदी वाशलां। जो क्लीयरेंस गैप हुंदा विचला वध जांदा हुंदा इंजैक्टरां दा, सो ऑलवेज जदों भी इंजैक्टरां दा काम करना है सो चैक करया करो कदे भी। फाइनली साड़ी कार स्टार्ट हो चुकी है, सारी इंजैक्टर की फिटिंग भी होगी, देख सकते हैं और भी स्टार्ट कर देती है। आवाज़ भी बिल्कुल ओके है, ठीक है जी। बाकी एक बार कार की लवांगे टेस्ट ड्राइव तो बाद देखते हैं कार की कहती है, बाकी देखते हैं। बट हजे तो मैंने स्टार्टिंग भी ओके लग रही है। स्टार्टिंग भी तो दिखा देना है।
ਕਾਰ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਓਕੇ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਚਲਾਉਣੇ ਸੀ ਉਹ ਗੰਦੀ ਜਿਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਕਾਰ, ਕਿ ਹੁਣ ਉਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ, ਬਟ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਣੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਇੰਜੈਕਟਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀ। ਤਿੰਨੋਂ ਇੰਜੈਕਟਰ ਇਹਦੇ ਡੈਡ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਬੈਕ ਲੀਕੇਜ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਜੋ ਕਾਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਹੁਣ ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਟੈਸਟ ਡਰਾਈਵ ਲੈਣੇ ਆ, ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਬਾਕੀ। ਸੋ ਫਾਈਨਲੀ ਸਾਡੀ ਕਾਰ ਨਾ ਓਕੇ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦੀ ਟੈਸਟ ਡਰਾਈਵ 'ਤੇ ਨਿਕਲੇ ਆ। ਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ, ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੀ ਓਕੇ ਆ, ਕੋਈ ਨੋਇਸ ਨਹੀਂ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ, ਇੱਕਦਮ ਵਧੀਆ ਆ ਕਾਰ, ਇੱਕਦਮ ਚੱਲ ਰਹੀ, ਸਮੂਥ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਣਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਸਮੋਕ ਆ ਨਾ ਕੁਛ ਆ। ਬੇਸਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਕਿਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ। ਬੈਡ ਫਿਊਲ ਫਿਲਟਰ ਜਾਂ ਬੈਡ ਫਿਊਲ। ਆਪਾਂ ਜੋ ਫਿਊਲ ਟੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੀਜ਼ਲ ਪੈਂਦਾ ਨਾ ਸਾਡੇ ਫਿਊਲ, ਉਹ ਸਹੀ ਜਿੱਦਾਂ ਗੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪਸ ਤੋਂ, ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਸਤਾ ਦੇਖ ਕੇ ਖਰੀਦ ਲਈਦਾ ਕਿਸੇ ਤੋਂ, ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ, ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦਾ। ਸੈਕਿੰਡ ਪੁਆਇੰਟ, ਜੋ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਫਿਊਲ ਫਿਲਟਰ ਰਿਪਲੇਸ ਨਹੀਂ ਕਰਾਈਦਾ, ਫਿਊਲ ਫਿਲਟਰ ਰਿਪਲੇਸ ਨਾ ਕਰਾਉਣ ਕਰਕੇ ਨਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਉਂਦੀ ਆ। ਸੋ ਹਰ ਵੇਲੇ ਇਹੀ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਫਿਊਲ ਫਿਲਟਰ ਜ਼ਰੂਰ ਰਿਪਲੇਸ ਕਰਾਇਆ ਕਰੋ। ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਨਾ ਫਿਊਲ ਫਿਲਟਰ ਤੋਂ ਬੜੇ ਪੈਸੇ ਬਚਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹੀਏ, ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਚੋਇਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਬੈਟਰੀ ਆ, ਫਿਊਲ ਫਿਲਟਰ ਰਿਪਲੇਸ ਕਰਾਇਆ ਕਰੋ, ਠੀਕ ਆ ਜੀ। ਹੁਣ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆਪਾਂ ਕਾਰ ਦੀ ਟੈਸਟ ਡਰਾਈਵ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆ। ਹਾਂ ਦੇਖੋ, ਨਾ ਕੋਈ ਨੋਇਸ ਨਾ ਕੁਛ, ਕਾਰ ਬਿਲकुल ओके है, बिल्कुल। सो बाकी वीडियो वधिया लगी तो लाइक जरूर कर दियो, ते जिन्हें चैनल नूं सबसक्राइब नहीं किया एक बार सबसक्राइब भी कर दियो। इदां दे होर नवें तो नवें कंटेंट बनाते रहांगे। काफ़ी दिन बाद वीडियो पोस्ट कर रहा बिकॉज काम का बहुत ज़्यादा रश है। सो मैं क्या कोई वधिया जिहा कंटेंट लभे तां ही वीडियो पाउण दा फायदा है, जिहदे विच लोकां नूं पता चले, अवेयरनेस मिले। बाकी थैंक यू फॉर वॉचिंग माई यूट्यूब चैनल।